एक भूखा कुत्ता अपने छोटे बच्चों के लिए मजबूर था। उसके बच्चे रो रहे थे और उसके पास खाना नहीं था। तब उसने एक घर देखा जहाँ से खाने की खुशबू आ रही थी। वो धीरे से अंदर गया और खाना उठा लिया, लेकिन तभी मलिक ने उसे देख लिया। वो डर कर भागने लगा, क्योंकि उससे पता था ये खाना उसके बच्चों के लिए जरूरी है। वो उनके पास पहुंचा और खाना दे दिया, पर तभी मलिक भी वहां आ गया। अब क्या होगा?